हेलो फ्रेंड्स, देखिए कितना सुंदर और घना अजवाइन का पौधा है ये। इसे हम इंडियन बोरेज भी कहते हैं। इसकी खुशबू कितनी अच्छी होती है ना। अजवाइन के पौधे को वेल ड्रेन्ड सॉइल चाहिए, ऐसी मिट्टी जिसमें पानी रुके नहीं। अगर पानी रुकेगा तो इसकी रूट्स गल जाएंगी। इसके लिए 50% गार्डन सॉइल ले, 30% सैंड या कोकोपीट ले और 20% ऑर्गेनिक कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट मिला दें। ये मिक्सचर लाइट रखता है और ड्रेनेज बहुत अच्छा बनाता है। इससे आपका पौधा हमेशा हेल्दी और हरा भरा रहेगा, बिल्कुल इस तरह। अजवाइन पेट दर्द और गैस में फ़ायदेमंद है। ये खाना पचाता है और इसके पत्ते सर्दी खांसी में राहत देते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।